ये भाई साहब देखिए दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट में फ़्लाइट आया है। ये एयर इंडिया बोइंग 787 है जो दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट में लैंडिंग किया था। अभी देख सकते हैं भाई साहब। तो भाई का क्या खूबसूरत नज़ारा है, देख सकते हैं। दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट का ये नज़ारा है। ये फ़्लाइट और भाई देख सकते हो इतनी सारी फ़्लाइटें लगी है दिल्ली एयरपोर्ट में, देख सकते हैं। ये T3 है जो आपको देखने को मिल रहा है दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट का। ये वही रहा है 86 टावर जो फ़्लाइट को चलाती है। 100 किलोमीटर दूर से ही वो लोकेशन बता देता है भाई, वो टावर देख सकते हैं। तो ये फ़्लाइट आती जाती रहती है भाई। ये एयर इंडिया की ये 320 एयरबस 320 उड़ान भर रहा है। कैसे उड़ गया भाई साहब, देख सकते हैं।